ये कहानी है चिड़िया और मधुमक्खी की। एक बार एक चिड़िया ने मधुमक्खी से पूछा कि तुम इतनी मेहनत से शहद बनाती हो और इंसान आकर उसे चुरा ले जाता है तो तुम्हें बुरा नहीं लगता है। तो इस पर मधुमक्खी ने बहुत ही सुंदर जवाब दिया, इंसान मेरे शहद तो चुरा सकते हैं, मगर वो कभी मेरी शहद बनाने की कला नहीं चुरा सकते। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके बताएं जरूर। लाइक सब्सक्राइब।